આ કાર્યક્રમના પ્રાયોજક. હાઈ બોન્ડ સિમેન્ટ બોન્ડિંગ નેશન. નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે વાતો કરીએ છીએ, અને તે પણ અંતરંગ વાતો. આજે અમારી સાથે હાજર છે અતિથિમાં અંતરંગ વાતો કરવા માટે અરુણ કુમારજી. અરુણ કુમારજી કે જેઓ રાષ્ટ્રીય સ્વયંસેવક સંઘમાં પ્રચારક છે અને જમ્મુ કાશ્મીર અધ્યયન કેન્દ્રના કોઓર્ડિનેટર છે. અરુણજી, આપકા સ્વાગત હે. નમસ્કાર અરુણજી. સબસે પહેલા તો પૂછના ચાહુંગા, ક્યોંકિ જમ્મુ કાશ્મીર કે બારે મેં જબ ભી બાત આતી હૈ તો આંખ બંધ કરતે તો એક યહાં પે કાલા પટ્ટા, સર પે કાલા પટ્ટા, દો આંખેં દિખતી હૈ, પીછે યા તો બંદૂક દિખતી હૈ યા તો કોઈ રોકેટ લોન્ચર દિખતા હૈ. જમ્મુ કાશ્મીર કે બારે મેં, ઉસ સમસ્યા કે બારે મેં હર ઇન્સાન, હર ગુટ, હર પોલિટિકલ પાર્ટી અલગ અલગ તરીકે સે ઇસ ઇસ્યુ કો પેશ કર દીએ. રાષ્ટ્રીય સ્વયંસેવક સંઘ જમ્મુ કાશ્મીર કો ઇસ્યુ કો કિસ તરહ સે લેતી હૈ, કિસ તરહ સે સમજતી હૈ, શોર્ટ મેં બતાઈએ જરા. જમ્મુ કાશ્મીર કે બારે મેં અગર ઠીક સે સમજના હો તો મેં ઇસ સારી સમસ્યા કો દો વાક્યો મેં કહેતા હું. મિસ ઇન્ફોર્મેશન ઇન જેએન્ડકે. જમ્મુ કાશ્મીર કો લેકર કુછ સૂચનાઓ કા વિકૃતિકરણ, ડિસ્ટોર્શન હુઆ હૈ જેએન્ડકે કે અંદર, ઓર લેક ઓફ ઇન્ફોર્મેશન ઇન રેસ્ટ ઓફ ભારત. નાઉ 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 અરુણજી, આપને બતાવ્યા કે લેક ઓફ ઇન્ફોર્મેશન ઓર કહીં ના કહીં મિસ કમ્યુનિકેશન હુઆ હૈ, મિસ પ્રેઝન્ટેશન હુઆ હૈ, રિપ્રેઝન્ટ પ્રોપર તરીકે સે નહીં કિયા ગયા. હા બિલકુલ. કિસકો દોષિત માનતે હૈ ઇસકો લેકર? વાસ્તવ કે અંદર જમ્મુ કાશ્મીર કો સમજે બિના ઓર એક ધારણા દેશ કી બન ગઈ. મેં આમતોર પર કહેતા હું કે જેએન્ડકે નહીં, ધીસ ઇઝ અ દિલ્હી પ્રોબ્લમ, ક્રિએટેડ બાય દિલ્હી, નર્ચર્ડ બાય દિલ્હી એન્ડ કેરીડ ઓન બાય દિલ્હી. દિલ્હીને પેદા કી, ઉસીને પાલા, વો ચલા રહા હૈ. ઓર દિલ્હી જબ મેં કહેતા હું તો મેરા માનના હૈ કે દિલ્હી કે પોલિટિશિયન, બ્યુરોક્રેટ્સ બેસ્ડ ઇન દિલ્હી એન્ડ સો કાલ્ડ જેએન્ડકે એક્સપર્ટ બેસ્ડ ઇન દિલ્હી. ડોન્ટ યુ ફીલ દેટ કે વહાં કે લોગો કો ભી કહીં બહેકાવે મેં આ ગયે હૈ? ક્યોંકિ આપને બતાયા કે દિલ્હી સે ઇસકો રિમોટ કંટ્રોલ કી તરહ બિલકુલ ઇસ્તેમાલ કિયા હૈ, વહાં સે જો સિગ્નલ દેતે થે ઉસી કા રિએક્શન વો લોગ જેએન્ડકે મેં દેખતે થે, ઓર ઉસી હિસાબ સે અગલી સ્ટ્રેટેજી ભી વો લોગ બનાતે થે, ચેનલ બદલ ડાલતે થે, કહીં ઓર કોઈ મુખડા રખ દેતે થે વહાં પે. લેકિન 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 બેઝિક બાત યે આતી હૈ કે આજ તક ઉન દિલ્હી કે મુખોટે કો ઓપન કરને કી, ઉજાગર કરને કી આજ તક સહી કોશિશ નહીં કી. દિલ્હી માને મેં બહોત હી બ્રોડ સ્પેક્ટ્રમ મેં આપને બતા દિયા, એક દો તીન ચાર, ઇસી ચાર વ્યક્તિ વિશેષ કા શાયદ યે પ્રયાસ નહીં હો સકતા હૈ, યે બિલકુલ ગ્રુપ એફર્ટ હૈ. ઇસ ગ્રુપ એફર્ટ કે પીછે આપ અપને અંદાજ સે ક્યા મંશા દેખતે હૈ? વાસ્તવ મેં ક્યા હુઆ કે જમ્મુ કાશ્મીર કો લેકર 47 સે હી મેરા માનના હૈ કે ભારત મેં રાજનીતિ મેં જો દો બાતે હોઈ, એક પોલિટિક્સ ઓફ કોમ્પ્રોમાઇઝ એન્ડ એક પોલિટિક્સ ઓફ એપીઝમેન્ટ, ઉસકે કારણ સે જો સમસ્યાઓ કો ઉલઝાયા ગયા તો જમ્મુ કાશ્મીર કો ભી એસે ઉલઝા દિયા ગયા, ઓર વો એક એસા મેસ બન ગયા કે જિસમે સે નિકલને કે લિયે જિતના એક સિન્સિયર એફર્ટ હોના ચાહિયે થા, વાસ્તવ મેં વો એફર્ટ નહીં હુઆ. હમેશા એક પોલિસી ઓફ એડોકિઝમ રહી કે આજ કી કોઈ પરિસ્થિતિ આઈ યા ઉસકા સમાધાન નિકાલો, અપના ટેન્યોર પૂરા કરો. મેં દિલ્હી જમ્મુ કાશ્મીર મેં બહોત સારે લોગો સે મિલતા હું સિસ્ટમ કે, તો હર એક કી અપ્રોચ ક્યા હૈ તો વો ચાહે ઇન્ટેલિજન્સ કા આદમી હો, ચાહે આર્મી કા આદમી હો, ચાહે બ્યુરોક્રેટ હો, ચાહે પોલિટિશિયન હો, તો હર એક કી અપ્રોચ દો તીન ચાર પાંચ સાલ કી રહેતી હૈ. આજ કોઈ પ્રોબ્લમ આ ગઈ ઉસકો સોલ્વ કરો. જે એન્ડ કે કો લેકર કોઈ એક જો સિન્સિયર એફર્ટ હોના ચાહિયે થા વો એફર્ટ કિસી ને કિયા નહીં હૈ વાસ્તવ મેં, તો ઇસલિયે વો સમય કે સાથ સાથ એક મેસ બન ગયા હૈ. ઓર ઇસલિયે મેં આમતોર પર કહેતા હું કે જમ્મુ કાશ્મીર કો લેકર અગર હમને ઠીક સે કુછ કરના હૈ તો દેશ મેં દો બાતે હમકો કરની હૈ. એક જમ્મુ કાશ્મીર કા પરસેપ્શન બદલને, ઓર જમ્મુ કાશ્મીર કા પરસેપ્શન બદલને કે સાથ જમ્મુ કાશ્મીર કે લિયે કુછ કામ કરના હૈ. યે દો બાતે જબ હમ કરેંગે. અરુણજી, મેરા મેરા બેઝિક સવાલ યે થા, ઇતના સારા હોને કે પીછે મંશા ક્યા આપકો લગતી, ક્યા હોની ચાહિયે? જો બિગડા સારા મામલા, બિગડા મામલા ઓર ઉસકો ઇસી તરહ સે બિગાડ રહે, કુછ તો મોટિવ હોગા. વોટ વોઝ ધ મોટિવ એઝ પર યોર કન્સેપ્શન? દેખિયે પ્રારંભ મેં તો ક્યા હુઆ, કુછ બ્લન્ડર્સ હો ગયે, તો વો બ્લન્ડર્સ એસે હો ગયે કે જિસકા આફ્ટર ઇફેક્ટ બાદ મેં ધ્યાન મેં આયા.
तो वो ऐसे समय ध्यान में आया कुछ करने के लिए था नहीं सारे में से, फिर उसको ठीक करने की कोशिश हुई। धीरे धीरे करके क्या हुआ कि एक परसेप्शन बन गया, तो लगातार उस परसेप्शन को कैरी ऑन करने के कारण से पॉलिसी लेवल पर गड़बड़ है। मैं इंटेंशंस गड़बड़ नहीं मानूंगा, ओके, मेरा मानना है कि देश में जम्मू कश्मीर के विषय को अगर ठीक से सॉल्व करना है तो इसको बीजेपी, कांग्रेस, हिंदू, मुसलमान इससे बाहर निकालना चाहिए। डू यू फील दैट कि ये हो सकता है, दिस इज आइडियल सिचुएशन, ये आदर्शवाद है, राम राज्य होना चाहिए? नहीं, बिल्कुल पति पत्नी में राम जो है वो पति को राम की तरह रहना चाहिए, पत्नी को सीता, ये आइडियोलॉजी है। डू यू फील दैट कि दिस आइडियोलॉजी कैन बिकम अ प्रैक्टिकल, हो सकता है? दिस इज एन आइडियोलॉजी, सबको मालूम है अमन शांति होनी चाहिए, सबको मिलजुल कर हिंदू मुस्लिम पॉलिटिकल पार्टीज को मिलकर करना चाहिए, क्या सही मायने में प्रैक्टिकली इज इट पॉसिबल? हाँ, इसमें पॉसिबल है, इसके लिए थोड़ा सिंसियर एफर्ट करें तो हो सकता है। देखिए जे एंड के जो है, दिस इज एन इशू ऑफ नेशनल सिक्योरिटी एंड नेशनल इंटीग्रिटी, ये वोट बैंक पॉलिटिक्स का प्रश्न नहीं है। इस देश का इतिहास है, 2400 साल में भारत पर जितने हमले हुए हैं वो जे एंड के से हुए हैं। जे एंड के का एक सच है, नॉर्दर्न फ्रंटियर सुरक्षित तो भारत सुरक्षित। और सेकंड जो है, जे एंड के को अगर आज हम कोई पॉलिटिकल कंसेशन या इस सब के नाम के ऊपर कुछ चीज़ सोचते हैं और उसको लेकर हम कुछ करने की कोशिश करते हैं, तो आप ये समझ लीजिए कि जो हम एक भारत को एक मजबूत राष्ट्र के रूप में बनाना चाहते हैं वो बनने वाला नहीं है। तो वास्तव में तो जे एंड के जो है ये इशू ऑफ इंटीग्रिटी एंड सिक्योरिटी, इसी को मानकर अगर हमने काम करना शुरू होंगे तो मुझे लगता है कि अरुण जी, आपको नहीं लगता कि अगर जे एंड के का मामला सुलझ गया तो बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी और बहुत सारी विचारधाराओं को कहीं उनका एंड हो जाएगा? नहीं, ऐसा शायद कई बार होता भी है, क्योंकि आप तो बहुत अभ्यास हुए, स्टडी भी बहुत करते हैं, कई इश्यूज होते रहते हैं जिनको सुलझाना नहीं चाहिए, जितने चलते रहते हैं उनका फ़ायदा उठा दे रही है। नहीं, ऐसा नहीं है, जम्मू कश्मीर के बारे में तो कम से कम ऐसा नहीं सोचना चाहिए, और मुझे नहीं लगता कि किसी को इससे बहुत बड़ा कोई लाभ है। आज अगर आप सही मायने में गए तो जम्मू कश्मीर इशू जो है उसको लेकर किसी भी पार्टी की कोई अपनी पॉलिसीज बन रही हैं, कोई प्रायोरिटी बन रही है, कोई वोट इकट्ठे हो रहे हैं, ऐसा तो कहीं नहीं। ये ज्वाइंट एफर्ट नहीं हुआ क्या? शायद इसी वजह से नेशनल लेवल की पॉलिटिकल पार्टीज़ का आज वहाँ पे कोई वजूद नहीं है। रीजनल पार्टी, या तो कह सकते हैं कि बिल्कुल कम्युनल जो सिस्टम के हिसाब से जो बनी थी, एक सोच लेके बनी थी, जो बिल्कुल एक तरफा सोच लेके जो पार्टी बनी थी रीजनल पार्टी, उनके हाथों में चला गया है। दोनों पार्टी, भारतीय जनता पार्टी हो या कांग्रेस हो, किसी के हाथ में अभी वो स्टीयरिंग रहा नहीं है, बेकाबू होके चले जा रहे हैं दोनों पार्टीज। अपने एक दो सीट मिल गई, खुश होके फटाके फोड़ देते, बाकी दोनों की अलग अलग सोच और अलग अलग वे में जो ड्राइव किया, उसी वजह से दोनों के हाथ से ये लड्डू चला गया। डू यू फील दैट? बेसिकली क्या हुआ, जे एंड के को नेशनल इशू मानकर एक एफर्ट 65-6 में हुआ था, लाल बहादुर शास्त्री जी के समय में, उन्होंने इसी लाइन पर सोचना शुरू किया था। अगर आप 63 और 67 के बीच में लोकसभा की डिबेट्स देखें जम्मू कश्मीर को लेकर, तो लगभग कांग्रेस, बीजेपी, सोशलिस्ट सब लोग एक कॉमन प्लैंक पर थे और सब लोगों ने एक बड़ा सिंसियरली इस पर सोचना शुरू किया था। भारत के लिए जे एंड के को लेकर 64 और 71 के बीच में एक आइडियल समय था। लाल बहादुर शास्त्री जी ने एक कोशिश शुरू की, उन्होंने कहा कि सब नेशनल पार्टीज जानी चाहिए। उन्होंने डॉक्टर राम मनोहर लोहिया को बुलाया कि आप काम शुरू कीजिए वहाँ। जयप्रकाश नारायण जी को उन्होंने कहा कि आप अपना काम शुरू कीजिए। नेशनल कॉन्फ्रेंस का कांग्रेस में विलय कराया गया, वहाँ पर कांग्रेस को ही वहाँ पर काम करना है, ऐसा जनसंघ तो काम कर ही रहा था। शास्त्री जी को लगता था कि जैसे ही ये सब लोग नेशनल पार्टीज में आएंगे, अधिवेशनों में आएंगे, अहमदाबाद आएंगे, हैदराबाद आएंगे, तो वो जो एक घेटो है उसमें से बाहर निकल कर आएंगे। वो एफर्ट बड़ा अच्छा था और वो एफर्ट कैरी ऑन हो रहा था। 71 के बाद एक ऐसा वातावरण था कि वहाँ के जो मुख्यमंत्री रहे, जीएम सादिक, संसद सदस्य बने, उन्होंने कहा कि मैं प्रस्ताव पेश करता हूँ लोकसभा में 370 खत्म करने का। लेकिन उसको लेकर जो एक विल बननी चाहिए थी वो नहीं बनी, और एक दुर्भाग्य से 74 में एक शेख इंदिरा अकॉर्ड हुआ। उस अकॉर्ड में इंदिरा जी ने शेख से बहुत बातें मनवाई, लेकिन क्या हुआ कि शेख को सत्ता सौंप दी और वो शेख ने नेशनल कॉन्फ्रेंस रिवाइव की। बेसिकली वो इंदिरा जी शेख की असली इंटेंशंस को समझ नहीं पाई। नेशनल कॉन्फ्रेंस दोबारा से पनपने के कारण से फिर वहाँ की पॉलिटिक्स का कॉमनलाइजेशन, कश्मीर सेंट्रिक अप्रोच और वो सब शुरू हो गया, जिसका परिणाम 83 एंड ऑनवर्ड्स
वहाँ पर वो सब हुआ। यहाँ यहाँ रोकूंगा अरुण जी, इसके बारे में बहुत बातें करेंगे, हिंदुस्तान के अलग अलग क्षेत्रों के लिए भी बात करेंगे एक छोटे से विराम के बाद। दर्शक मित्र अरुण जी साथ नहीं बातों, एक नानकड़ा विराम बाद। विराम बाद फरी एक और स्वागत है आपनों कार्यक्रम अतिथि मां। अरुण जी ब्रेक से पहले आपने बताया कि 71 के बाद 71 तक अच्छा 74 के बाद शायद कहीं ज्यादा परिस्थिति बिगड़ी, जो जिस हिसाब से उस इश्यूज को नेशनल इश्यू बना के सॉल्यूशन के प्रति जाना था पॉलिटिकल पार्टी रूलिंग जो भी हो, 74 से पहले ये सब सिस्टम चलती थी, लेकिन 74 के बाद जैसे आपने बताया कि शेख ने जब से अपना नेशनल एनसी को बना दिया तो जाके कहीं डाइवर्सिफाई हो गया और वो लोग फोकस हो गए अपने को बचाने के लिए, अपना विस्तार करने के लिए, कहीं तब जाके वो जो इश्यू जो एक लेवल तक पहुंचा था उसमें ब्रेक आ गई, हर्डल्स आने लगे। आज की परिस्थिति, क्योंकि आप करीबन 8 साल तक इतनी मेहनत की आपने, आप वहाँ रहे, अलग अलग लोगों से मिले, वहाँ की जनता से मिले, आर्मी के जो भी चीफ हैं उनसे मिलते थे, क्या क्या परिस्थिति का बयान आज अगर करना है, आज की परिस्थिति क्या है वहाँ? वास्तव के अंदर जम्मू कश्मीर का हालात जो आज हमको दिखाई देता है कभी कभी मीडिया के माध्यम से, वो नहीं है। मैं बहुत बार लोगों को कहता हूँ, हमने 1.5 साल पहले एक दृश्य देखा होगा, स्टोन पेल्टिंग एजिटेशन, आज़ादी के नारे लगाते लोग, ये जो सारा दृश्य था J&K के 22 जिलों में से केवल 5 जिलों का था। बेसिकली जम्मू कश्मीर 101,000 किलोमीटर का है, सबसे बड़ा लद्दाख है 59,000 किलोमीटर का, 27,000 किलोमीटर का जम्मू है, 86,000 स्क्वायर किलोमीटर में 64 ईयर्स में आज तक वो वॉइस ऑफ सेपरेशन और एलिनेशन नहीं रहा। आज तक किसी ने भारत के खिलाफ वहाँ कोई प्रदर्शन नहीं किया। वहाँ के लोगों की शिकायत यही है कि भाई हम राष्ट्रवाद की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम क्यों कुछ सुनता ही नहीं। ओके। करगिल लद्दाख की एक वैली है, 90% मुसलमान है, वहाँ लोग इंटरलोकेटर्स उनसे मिलने के लिए गए, उन्होंने उनको कहा कि कमाल हो गया, 64 साल बाद हमसे किसी ने पूछा है। वो कहते हैं हम धन्यवाद करते हैं पाकिस्तान का, अगर वो कारगिल पे हमला नहीं करता तो हिंदुस्तान के लोगों को पता नहीं लगता कि कारगिल नाम की भी कोई जगह है। 65 में 71 में हम देश के लिए लड़े, आज अगर आप हमसे पूछते हैं क्या चाहिए तो मैं आपसे केवल एक ही बात कहते हैं हम लोग आपसे, उन्होंने इंटरलोकेटर्स को कहा, उन्होंने कहा हिंदुस्तान 15 अगस्त को आज़ाद हो गया था, हमारी आज़ादी कब होगी? क्या हमें कश्मीर से आप आज़ादी दिला सकते हैं क्या? आप हमारी ड्यूटी बना दीजिए। पुंछ के लोग 50 डेलीगेशन मिलने के लिए आए, आप इंटरलोकेटर्स को कहिए कि रिपोर्ट निकाल के सबके सामने कर दें, एक भी डेलीगेशन ने, पुंछ यानी 90% मुसलमान, एक भी डेलीगेशन ने आज़ादी की बात नहीं की, किसी ने सेल्फ रूल की बात नहीं की, किसी ने ऑटोनोमी की बात नहीं की। सब ने जो बात की, दो बातें कही होंगी, एक आर्मी यहाँ से हटनी नहीं चाहिए, नंबर टू हमको भारत का कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए। जम्मू कश्मीर के अंदर क्या है कि जम्मू कश्मीर का जो वास्तविक फेस है वो लोगों के सामने आना चाहिए। जम्मू कश्मीर भी देश के बाकी राज्यों की तरह राज्य है और वहाँ पर वॉइस ऑफ सेपरेशन हो सकता है, वॉइस ऑफ एलिनेशन हो सकता है। आंध्र प्रदेश में नक्सलवाद है लेकिन आंध्र नक्सलाइट स्टेट नहीं है, आंध्र के लोग नक्सलवादी नहीं है। J&K में वॉइस ऑफ सेपरेशन है, वॉइस ऑफ एलिनेशन है, बट J&K इज नॉट ए सेपरेटिस्ट स्टेट। मेजोरिटी ऑफ पीपल ऑफ J&K इन मेजोरिटी ऑफ एरिया ये सब नेशनलिस्ट हैं, और ये जो सेपरेटिज्म है ना, दैट इज ड्यू टू मिस हैंडलिंग। आपके हिसाब से लाल बहादुर शास्त्री ने इंदिरा जी तक अच्छे प्रयास किए गए थे जो कि जम्मू कश्मीर को हिंदुस्तान के फ्लो में ले आने के बारे में हुआ था, आपको लगता है कि आने वाले दिनों में या तो आज की तारीख में कोई भी लीडर शायद वो हिम्मत कर पाए? हिम्मत कर पाए यानी करना तो पड़ेगा ही, और मुझे लगता है कि हम लोगों ने जो प्रयास शुरू किया है, हम लोगों ने अभी 1-to-1 मिलना शुरू किया है सब लोगों से, और हम इस मूवमेंट को, ऑर्गेनाइजेशन का मूवमेंट नहीं, इसको एक समाज का मूवमेंट खड़ा करना चाहते हैं। किस किस में आप आश देखते हो कि शायद ये हो सकता है? पॉलिटिकल पार्टी अगर भारतीय जनता पार्टी आती है तो क्या वो हिम्मत जुटा पाएगी वो करने की? मुझे लगता है कि एक पॉलिटिकल पार्टी का विषय नहीं बनने का,
ये इसके लिए सबको अप्रोच करना, मतलब अभी तक जितने साल लगे उतने साल अभी और वो हमें देखना है कि सबको मनाते रहेंगे, सब आए इस विचारधारा। नहीं नहीं, ऐसा है कि मैं बीजेपी को भी कहता हूँ, आपने 370 पर प्रस्ताव पारित किया होंगे, 370 को लेकर हमने जनता के सामने जो है और घोषणाएं की होंगी, 370 को लेकर जनता को अवेयर करने का जो काम है ये नहीं हुआ। एनडीए से बहुत लोग दुखी हुए थे क्योंकि 5 साल देखा, लेकिन बातें जो करते थे हमारे अच्छे स्पीकर प्रधानमंत्री जी, लेकिन उन्होंने कहीं वो हिम्मत नहीं जुटा पाई। अगर कर दिया होता तो शायद कुछ परिस्थिति और, मुझे लगता है कि शायद एक विषय पर उनकी क्लैरिटी थी, आतंकवाद और पाकिस्तान को लेकर जो अप्रोच चाहिए शायद उस पर तो बहुत कुछ करने में कामयाब रहे। वहाँ पर आतंकवाद से लड़ने में सिक्योरिटी फोर्सेस को छूट देना, वहाँ की नेशनलिस्ट फोर्सेस को थोड़ा स्ट्रेंथन करना, दुनिया में पाकिस्तान को एक्सपोज करना, तो ऐसे बहुत सारे काम उस समय हुए हैं। मुझे लगता है कि 370 और इन सब विषयों को लेकर शायद कहीं ना कहीं जो एक सिंसियर एफर्ट उस समय हो सकता था वो नहीं हुआ। आतंकवाद के खिलाफ आपने बताया कि उनकी एफर्ट प्रॉपर थी, लेकिन अजहर मसूद ने कहीं पानी फेर दिया। हाँ वो तो है ही है, उस विषय पर तो वास्तव में वो एक घटना एक ऐसी है कि जो पूरे 5 साल में 6 साल में जम्मू कश्मीर में जो आतंकवाद से लड़ने की अप्रोच के खिलाफ वो था डिसीजन, वो शायद गलती थी। हाँ उसको तो कोई उसके दुष्परिणाम भुगतने पड़े हैं। यूथ के बारे में, क्योंकि आप वहाँ पे मिले बहुत लोगों से, जम्मू कश्मीर का यूथ क्या चाहता है वास्तव में? जम्मू कश्मीर का क्या वो भारत के इस प्रभाव से जुड़ना चाहता है अलगाववादी? क्योंकि जिस हिसाब से साइंस टेक्नोलॉजी सीखे हुए लोगों का इस्तेमाल, खास करके युवाओं का इस्तेमाल जो टेररिस्ट अपने गुठों में ले जाने की कोशिश करते थे, क्या उसमें रोक लगी है? इसके बारे में सवाल पूछेंगे आपको एक छोटे से विराम के बाद। दर्शक मित्रों, एक नानकड़ा विराम बाद अरुण जी साथे नी बातों कश्मीर ना युवानो विषय। विराम बाद फरी एक और स्वागत है आपनों कार्यक्रम अतिथिमा। अरुण जी, ब्रेक से पहले हमने आपको पूछा कि कश्मीर के युद्ध, खास करके मुस्लिम युद्ध क्या चाहते हैं? वास्तव में आज वो जो युवक है उसको दो बातें, एक प्रश्न उसके मन के अंदर खड़ा हुआ है सर उसमें से, एक उनके अपनी लीडरशिप से एक प्रश्न है, यानी ये जो क्राइसिस ऑफ लीडरशिप कभी कभी भारत में हमको दिखाई देता है ये J&K में उससे ज़्यादा है। उनको ये लगता है कि ये मीरवाइज, ये यासीन, ये शब्बीर शाह, इनके पीछे हम चले 20 साल में, हमको मिला क्या? ओके ये प्रश्न उनके मन के अंदर खड़ा हो गया है और उनको उनका खोखलापन दिखाई दे रहा है। उनको ऐसा लगता है कि आज एक बात स्पष्ट समझ में आ गई है कि कहीं ना कहीं हमारे लीडर्स ने हमारा उपयोग किया है। क्या ये लीडरशिप क्राइसिस का जो उनके ख्याल आता है, अभी सोच चालू हुई है, शुरू हो गई है, क्या आपको लगता है कि उनसे अलग करेगी या उसको कहीं और रॉन्ग ट्रैक पर लेके जाएगी? नहीं, रॉन्ग ट्रैक में लेके जाएगी। उनको दोनों बातें दिखती हैं, एक लीडरशिप से और दूसरा उन्होंने जो पाकिस्तान और वो सारे जो ख्वाब दिखाए थे वो जब उधर मुड़ के देखते हैं तो उनको ध्यान में आता है कि पाकिस्तान का हाल देखने के बाद तो उनको निराशा और उससे ज़्यादा ये बढ़ती है। फिर वो भारत में आते हैं और भारत में आके भारत के समाज का जो रिस्पॉन्स देखते हैं उनको ध्यान में आता है कि आम आदमी का रिस्पॉन्स हमारे प्रति कहीं पर भी घृणा का नहीं है और वो भारत की तरक्की और वो सब देखता है तो उसके मन के अंदर उसके साथ जुड़ने की इच्छा जगती है। अगर आज देखेंगे आप तो महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, बहुत बड़ी मात्रा में कश्मीरी, जम्मू कश्मीर का युवक और उसमें भी मुसलमान युवक पढ़ने के लिए बाहर आ रहा है। आज उसको लगता है कि कहीं ना कहीं हम पिछड़ गए हैं और हमें इन सब के पीछे अब नहीं चलना और इसीलिए नया युवक आज आतंकवादी बनता नहीं है, आज वो उनकी सपोर्ट के अंदर आता नहीं है। बेसिकली कहीं ना कहीं एक कश्मीर घाटी के अंदर मीडिया का एक प्रोजेक्शन जो है, मीडिया के सिस्टम पर कुछ लोगों का कब्जा है। मैं सारे देश को एक आह्वान करता हूँ कि आप आइए वहाँ पर, आप वहाँ कॉमन लोगों से मिलिए, आपकी धारणा बदल जाएगी। आम युवक जो है वो बिल्कुल भी इन सब बातों से और वो अब इनके पीछे चलना नहीं चाहता। अरुण जी ये जो पिछले 4-5 साल से कहीं जिस हिसाब से पाकिस्तान ने अपनी गतिविधियां बंद की है, क्या इसमें आप मानते हो कि पाकिस्तान एक्टिव नहीं, या तो फिर अलगाववादी थोड़े कंट्रोल में, या तो फिर
पाकिस्तान की राजकीय परिस्थिति जिस हिसाब से बिल्कुल लिक्विडिटी स्टेज पे है, शायद उस वजह से वहाँ गतिविधियाँ कम होती, क्या आपको लगता है? क्योंकि पहले जिस हिसाब से आपने बताया कि मीडिया में ही देखते थे, आज कहीं वो घटनाएं बहुत कम दिख रही है, क्या इसके पीछे रीज़न क्या आप मानते हो? पाकिस्तान की गतिविधियाँ कम नहीं हुई। बेसिकली क्या हुआ कि जम्मू कश्मीर के अंदर सुरक्षा बलों ने अपना नेटवर्किंग मजबूत कर लिया है, और दूसरा जम्मू कश्मीर की जनता जो है वो उनके साथ आ गई है, तो आज वो पाकिस्तान के जो प्रयास होते हैं वो प्रयास विफल हो जाते हैं। जैसे मैं बहुत बार लोगों को कहता हूँ कि आप कभी वहाँ से जो घुसपैठ की घटनाएँ हैं, तो 2009 से ज़्यादा 2010 में हुई हैं घटनाएँ, अगर आप उसका नंबर देखेंगे। लेकिन क्या होता है कि सुरक्षा बलों ने अपना एक सिस्टम ऐसा बना लिया है कि अब वो घटनाएं होती हैं तो उनको मैनेज कर लेते हैं। 100 आतंकवादी प्रवेश करने की कोशिश करते हैं तो 50 मारे जाते हैं, 30 भाग जाते हैं वापस, 20 एंटर करते हैं तो उसमें से 10 पकड़े जाते हैं। वो जो 10 होते हैं उन 10 में से भी 2-4-5 अगर अपने क्षेत्रों में कहीं पहुँचते हैं तो वहाँ उनको पब्लिक सपोर्ट नहीं मिलती, तो फिर वो बचता फिर उसके बाद। मतलब वो एक अवेयरनेस आ गई है कि आज तक हमें अलगाववाद के नाम पे जिन लोगों ने उकसाया था शायद वो खोखले है, ऐसी प्रतीति उनको हो गई। बिल्कुल। कश्मीरी पंडितों का मामला वोट बैंक के लिए बहुत अच्छी तरह उछला जाता है, जब भी जरूरत पड़ती है कश्मीरी पंडितों की दर्द, कश्मीरी पंडितों के बारे में ये करना चाहिए वो करना चाहिए, बातें बहुत हो चुकी। प्रैक्टिकली 8 साल आप रहे, आपने क्या देखा? सही मायने में क्या पॉलिसी बनी है, बननी चाहिए, कौन बना सकता है, कब तक आशा रख सकते हैं? वास्तव में जम्मू कश्मीर के अंदर अब हमको यही सी लाइन पर जाने की ज़रूरत है। जैसे मैंने कहा ना कि जम्मू कश्मीर में सब अलगाववादी नहीं है, दूसरा जम्मू कश्मीर में विक्टिम कौन है और क्यों हमारा प्रायोरिटी का इश्यू क्या रहना चाहिए? तो एक ये जो सेपरेटिस्ट ने एक ह्यूमन राइट वायलेशन और ये सारे जो एक विक्टिम हुड का मिसकंसेप्ट बनाया है वो विक्टिम्स नहीं है। J&K के विक्टिम्स कौन है? 10 लाख POK के रिफ्यूजीज हैं 1947 से, वो लोग बिल्कुल कश्मीरी पंडित के लेवल पर हैं। वो लोग आए, सरकार ने कहा कि आप इंटरनली डिस्प्लेस्ड हैं, उनको सेटल नहीं किया गया। सारे हिंदुस्तान में जो रिफ्यूजीज पंजाब सिंध बंगाल से आए वो सेटल हो गए, आज भी वो कैंपों के अंदर रहते हैं 64 साल बाद भी POK रिफ्यूजीज, हमने उनको सेटल नहीं किया। 4 लाख वेस्ट पाक के रिफ्यूजीज हैं, स्टेटलेस पर्सन हैं, उनको वहाँ पर नागरिकता का भी अधिकार नहीं है। 4 लाख कश्मीर का हिंदू विस्थापित हो गया, आज वहाँ पर 8 लाख लोग टेरर विक्टिम्स एरियाज के अंदर जो रहते थे वास्तव के अंदर, उनके बारे में कोई सोचने वाला नहीं है। आज वास्तव के अंदर देश के अंदर इनके लिए अवेयरनेस लाकर ये प्रायोरिटी का इशू है, और ये काम करने के लिए इसकी ज़रूरत है सर। उसमें से मुझे लगता है कि इसको लेकर एक जो एक सिंसियर एफर्ट होना चाहिए था वो नहीं हुआ, और जो भी एफर्ट करना है उसमें उन लोगों के प्रतिनिधियों को बुलाकर पूछना है कि आपकी क्या रिक्वायरमेंट है, आप क्या चाहते हैं। आप मानते हो कि जिस तरह से मीडिया कश्मीर के लोगों की सही आवाज़ लोगों तक नहीं पहुंचाती, एक दर्द है, आपने जो बात कहा शायद उसमें से टपकता था वो दर्द, और कहीं एक आपको नाराज़गी भी थी मीडिया से कि ये नहीं हो रहा है, शायद ऐसी ही घटना है, मीडिया का दुर्लक्ष कहीं उत्तर पूर्वीय राज्यों के तरफ प्रति भी आपको दिख रहा है? क्योंकि आज हिंदुस्तान की कोई भी मीडिया देख लो, चाहे वो अखबार है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, बाकी सब राज्यों के बारे में कुछ ना कुछ आता है, लेकिन मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, उनका कोई घटना ही नहीं आती। क्या वहाँ पे कुछ होता ही नहीं है, ना डेवलपमेंट होता है ना क्राइम होता है? क्या आपको लगता है धीरे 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 कश्मीर की तरह ये पार्ट भी हिंदुस्तान से अलिप्त होता जा रहा है? डू यू फील दैट? बिल्कुल, वास्तविकता यही है। मुझे लगता है इससे ज़्यादा जो कारण एक बड़ा है, आम लोगों में वहाँ के बारे में जानकारी ना होना भी एक बड़ा कारण है, एक अवेयरनेस भी नहीं है। अवेयरनेस नाले का काम दो लोगों को करना था, इंटेलेक्चुअल्स को करना था और मीडिया को करना था। दुर्भाग्य से क्या हुआ कि इंटेलेक्चुअल और मीडिया दोनों जो है वो कुछ तात्कालिक विषयों में, कुछ सनसनी में, इन सब में लग गया। मैं बहुत बार कहता हूँ, मैं इन दिनों मीडिया के लोगों से मिलता हूँ, मैंने कहा वो गूगल में POK को थोड़ा सा अलग कर दें, उसको डिस्प्यूटेड टेरर दिखा दें तो मीडिया हल्ला मचा देता है। POK भारत का हिस्सा है, उसकी खबर क्यों नहीं आती? किसी अखबार में आपको एक न्यूज़ नहीं मिलेगी। UNCHR की 2008, 2009, 2010 की लगातार रिपोर्ट्स के अंदर है कि वहाँ पर ज़बरदस्त ह्यूमन राइट वायलेशन है, स्ट्रॉन्ग एंटी पाक वहाँ सेंटीमेंट है, वहाँ के लोग भी भारत से अपेक्षा करते हैं। लेकिन दुर्भाग्य यह है कि देश के लोगों को POK के बारे में कुछ जानकारी नहीं है, और POK नक्शे में हम दिखाते हैं
कारण क्या है, वो गूगल की खबर सनसनी बनती है, पीओके का दर्द जो है वो तो न्यूज़ नहीं बनता सारा उसमें से। वास्तव में जम्मू कश्मीर और नॉर्थ ईस्ट के जो लोग हैं, इनकी जो वास्तविकताएं हैं और उनके जो वास्तविक इश्यूज हैं, इसको देश के सामने लाने की जरूरत है। अरुण जी, पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर प्रेशर लाने के लिए, क्योंकि पास्ट में संघ ने अगर जो भी चाहा है, हिंदुस्तान का कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, संघ अगर कोई एजेंडा नक्की करता है, चाहे उनकी विचारधारा में मानने वाला हो या तो न मानने वाला, लेकिन पॉलिटिकल पार्टीज को उस सब्जेक्ट के बारे में डिस्कस तो करना ही पड़ता था। आपको लगता है कि क्या इस आने वाले चुनाव, जो भी अभी लोकसभा के चुनाव आएंगे, उसमें कश्मीर के इश्यू को, जैसे कि राम मंदिर के इश्यू को टॉप पे लगा था, प्राइम बना दिया था, तो सब पार्टी, चाहे उनकी इच्छा है कि नहीं है, उनको डिस्कस करना था, लेकिन क्या संघ आने वाले दिनों में, आने वाले लोकसभा के चुनाव में क्या प्रेशर डालेगी पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर कि आप अपना मत जाहिर करिए, कश्मीर के लिए आप क्या पॉलिसी बनाना चाहते हैं? मुझे लगता है कि इस ढंग से सोचने की बजाय हम लोगों ने जो सोचा है, जम्मू कश्मीर का इशू देश के अंदर नेशनल कंसेंसस और नेशनल विल का इशू बनना चाहिए। लेकिन अल्टीमेटली रिजोल्यूशन पास तो करेंगे पॉलिटिकल पार्टीज, तो उनको प्रेशराइज करना चाहिए। उसके लिए मुझे ऐसा लगता है कि देश के अंदर ठीक से अवेयरनेस हुआ, कंसेंसस बना, विल बना, तो शायद ऐसा होगा कि कोई भी इसकी खिलाफत करने की हिम्मत नहीं करेगा। मैंने बहुत लोगों को कहा कि 370 को लेकर हट सकता है, नहीं हट सकता, पार्लियामेंट में हट सकता है, टू थर्ड में, ये सब छोड़ दो, फर्स्ट तय करो कि 370 के लाभ क्या और हानि क्या, लेट अस हैव ए डिबेट। 370 के कारण से सारे देश की पॉलिटिक्स का फोकस ओबीसी है, जम्मू कश्मीर में ओबीसी को रिजर्वेशन नहीं है। सारे देश की पॉलिटिक्स का फोकस एसटी है, एसटी को पॉलिटिकल रिजर्वेशन नहीं है। सारे देश की पॉलिटिक्स का फोकस एससी है, कश्मीर घाटी के अंदर 60 साल हरिजनों को आरक्षण नहीं दिया गया। जम्मू कश्मीर, कश्मीर घाटी की 4 लाख एम्प्लॉयमेंट हुई, अगर वो रिजर्वेशन हुआ होता तो 8% के हिसाब से 30,000 हरिजनों को एम्प्लॉयमेंट मिलता। 2007 में सुप्रीम कोर्ट से केस जीत के हम आए। कांग्रेस जो है राजीव गांधी के सपनों का, पंचायती राज और सब मानती है कि हमने पूरा किया, 73rd and 74th अमेंडमेंट JNDK के अंदर नहीं है। जम्मू कश्मीर को लेकर 370 के कारण क्या क्या हो रहा है, इस पर डिबेट होनी चाहिए। अगर 370 का देश को लाभ है, जम्मू कश्मीर को लाभ है, तो हम कहेंगे कि इसको परमानेंट कर दो। अगर नहीं है और तो कोई निर्णय पाए, तो फिर पहले फैसला कर लो। एससी की बात करते हो आप, ओबीसी की बात करते हो आप, एसटी की बात करते हो आप, वीकर्स के एम्पावरमेंट की बात करते हो, डिवोल्यूशन ऑफ पावर्स की बात करते हो, तो फिर JNDK को क्यों छोड़ रखा है? जम्मू कश्मीर का राष्ट्रवादी आदमी यही प्रश्न करता है कि हमको भारत ने फ्रूट्स ऑफ डेमोक्रेसी हमारे को क्यों नहीं मिलने चाहिए। तो मुझे लगता है कि जम्मू कश्मीर को लेकर अगर ठीक से अवेयरनेस हो गया, तो जम्मू कश्मीर के ये इशू